Go. ବର୍ତ୍ତମାନ ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ନୂଆ ଅପଡେଟ୍ ଆସୁଛି ମହାପ୍ରଳୟ ଅକ୍ଟୋବରରେ ପୁଣି ବାତ୍ୟା ଭୟ ଏକଥା ଆମେ କହୁନାହୁଁ ଆଜ୍ଞା ଯାହାକି ପାଣିପାଗର ତାଜା ରିପୋର୍ଟ ଅନୁସାରେ ପ୍ରକାଶ ପାଇଛି ଖବର ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି କାହାକୁ ଭୟଭୀତ କିମ୍ବା ଆତଙ୍କିତ କରିବା ପାଇଁ ନୁହେଁ କେବଳ ସତର୍କ କରିବା ପାଇଁ ତେବେ ଜାଣିବା ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ତା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज मौसुमी विदाय नहीं किंतु अक्टोबर मासर पुणी थे घारी बात्या भय तेज अमेरिकार GFS मॉडल आकलन अनुजाई अक्टोबर शेष सुधा दुईटी बात्या सृष्टि होवार संभावना रही जदिव एने चित्र एवं किसी स्पष्ट होना किंतु दिन कईटा मध्य बात्या नहीं स्पष्ट सूचना मिल तेबे यही खबर पुणी थे 1999 अक्टोबर मासर महाप्रलय को मन पकई 1999 मसीहा अक्टोबर मास बंगोपसागर सृष्टि होता दुईटी शक्तिशाली बात्या गोटे अक्टोबर 17 गंजाम जिलार गोपालपुर स्थलभाग छुईंता बेले अन्यटी अक्टोबर 29 जगतसिंहपुर जिलार एरसमा अंचल स्थलभाग छुईवा पर रचिथिला महाप्रलय अन्यपटे भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आसंता 21 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही यह क्रमे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर 23 तारिख सकाल सुधा दक्षिण बंगोपसागर और निकटस्थ केन्द्रीय बंगोपसागर अवपातरे परिणत हो ताहा क्रमशः तमिलनाडु पुडुचेरी और दक्षिण आंध्र आड़क मुहाइब जहाँ प्रभाव में 21 तारिख रु 23 तारिख पर्यंत घंटा प्रति 30 रु 55 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब कौनसी GFX मॉडल को अनुसरण न करी IMD पूर्वानुमान को अनुकरण करने को IMD DG तेबे ओडिशा ପାଇଁ बात्या लगे कौनसी वार्निंग दिया जाय नहीं बोली स्पष्ट करिसंती IMD DG 21 तारिख में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगा पर बात्या नहीं पूर्वानुमान करा जाय परिबो अक्टोबर 29 तारिख पर से कौनसी पूर्वानुमान एजाएं होइनी तेबे अक्टोबर आसिले ओडिशावासी को बात्या चिंता घारी थाए आसंता सप्ताह बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही यह तमिलनाडु पुडुचेरी और आंध्र प्रदेश में गति करने को रही बेले यह समय पवनर बेग घंटा प्रति 40 रु 70 किलोमीटर बहीपे किंतु भारतीय पाणीपाग विभाग बात्या नहीं कौन सतर्क सूचना जारी करनथिबा बेले अमेरिकार GFX मॉडल यह बात्या नहीं सूचना देछे ओडिशा नहीं सतर्क सूचना जारी करा जाय बोली भारतीय पाणीपाग विभाग महानिर्देशक डॉक्टर मृत्युंजय महापात्र गणमाध्यम को सूचना देते IMD DG कहते GFX मॉडल देखांतु नहीं भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षर जहाँ पूर्वानुमान कर देखांतु पाणीपाग विभाग अनुसार आसंता 21 तारिख में दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही यह क्रमशः पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति कर अक्टोबर 23 तारिख सकाल सुधा एक अवपातरे परिणत होवार संभावना रही दक्षिण केन्द्रीय बंगोपसागर होगा यह अवपात पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे आड़क गति कर तमिलनाडु पुडुचेरी और निकटस्थ दक्षिण आंध्र प्रदेश उपकूल आड़क आगेब।